सब्सक्राइब करें टेक्स रेंज चैनल और साथ में बेल बटन को दबाएं लेटेस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स और गैजेट्स वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, टेक्स रेंज की नए वीडियो में आपको फिर से स्वागत है। प्रॉब्लम आया है इसमें, इसका जो रिंगटोन है साउंड नहीं आ रहा है रिंगटोन से। देखिए मैं सुनाने की आपको कोशिश कर रहा हूँ, जो बज नहीं रहा है आपसे कैसे सुनाऊँगा। तो दोस्तों इसमें रिंगटोन साउंड नहीं आ रहा है, पहला प्रॉब्लम। दूसरा प्रॉब्लम, इसमें माइक काम नहीं कर रहा है। इसका जो माइक काम नहीं कर रहा है, कस्टमर जैसे बोल रहा है। तीसरा प्रॉब्लम है इसका ईयर स्पीकर काम नहीं कर रहा है। तो एक ही साथ में मतलब साउंड सिस्टम ही बंद हो गया है। तो उसमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है आप मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। बनाने की कोशिश करता हूँ और आपसे दिखाता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आया है इसमें। इसका जो पहले प्रॉब्लम आया था, कस्टमर जो बोल रहा था मेरे पास इसका जो फोल्डर है, इसका फोल्डर मेरे पास नहीं था, तो इसीलिए दूसरा दुकान में दिया था। जो कॉम्बो, ये जो LCD टच का कॉम्बो है, ये दूसरा दुकान से लगा के लेके आया है। तो इसमें सिम जब लगाते हैं और भी प्रॉब्लम आ रहा है, जैसे कि ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं काम कर रहा है। जैसे फ़ोन करते हैं तो लाइट बंद हो जाता है ऑटोमेटिक। तो वो प्रॉब्लम को तो हम बाद में बना लेंगे, लेकिन पहले हमको साउंड ठीक करना है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहें और वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। ये वीडियो में बताने वाला हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ सकता है इसमें। आपसे मैं पूछ रहा हूँ कि आप बताएं क्या प्रॉब्लम आ सकता है। तीनों एक ही साथ ख़राब होना, क्या प्रॉब्लम हो सकता है। साउंड IC, स्पीकर ख़राब हो सकता है, या फिर माइक। जैसे कि मैं अभी इसको खोल रहा हूँ, देखिए, और मैं वीडियो को स्किप नहीं कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। खोलने के बाद पूरा दिखाऊंगा क्या प्रॉब्लम आया है इसमें। और जैसे कि ये जो भी बैठाया है, जो भी दुकान वाला है, वो हमसे मतलब नहीं है, हमको काम करना है। देखिए दोस्तों, ये तो लिक्विड डैमेज नहीं है। देखिए ये पूरा वाइट है, लिक्विड डैमेज तो पता नहीं चल रहा है, मतलब नहीं है इसमें। तो चलिए मैं इसका मदरबोर्ड को खोलता हूँ पहले, और एक बार स्पीकर को चेक कर लेंगे, माइक को चेक कर लेंगे। दोस्तों अगर स्पीकर और माइक का चेक करने का नंबर मालूम नहीं है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में ज़रूर देखें, मैं इसको बताया हूँ। और आपके स्क्रीन में भी हाईलाइट हो रहा होगा, देखिए इसमें सब नंबर दिया हुआ है। और इसका जो नंबर है आपको मैं बता दूंगा, लेकिन वो नंबर डालने से भी, डायल करने से भी इसमें काम नहीं कर रहा था। मैं सुबह किया था चेक, लेकिन सुबह कस्टमर जब दिया मेरे को तो उसके सामने मैं चेक करने की कोशिश की थी, लेकिन नहीं काम कर रहा था। तो दोस्तों ये इसको एक बार चालू करके आपको नंबर डायल करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये चालू हो गया। दोस्तों बैकग्राउंड में थोड़ा सा नॉइज आ रहा होगा, क्योंकि ऊपर में मैं एडजस्ट फैन लगा दिया हूँ, और गर्मी में जब बैठ नहीं पा रहा था अंदर तब एडजस्ट फैन लगाया हूँ, क्योंकि बहुत ही दुकान के अंदर अभी लॉकडाउन स्थिति चल रहा है, तो दुकान के अंदर शटर डाल के काम करना पड़ रहा है। इसलिए मैं एडजस्ट फैन को लगा दिया हूँ। बाकी टाइम में मैं एडजस्ट फैन बंद करके वीडियो शूट करता था, लेकिन गर्मी ज़्यादा होने के कारण से मैं ऊपर एडजस्ट फैन लगा दिया हूँ। थोड़ा सा हल्का नॉइज आ रहा होगा, उसी के लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। फिर भी अगर आपसे ये वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आएगा, या फिर कुछ बोलने से नॉइज़ के कारण से आप समझ नहीं पा रहे हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं
सॉल्यूशन निकालने की 100% गारंटी देता हूँ, कोशिश ज़रूर करूँगा। जैसे कि आप देख रहे हैं, देखिए ये चालू हो गया। आपको डायल करना है *#H**64844#, लेकिन इसमें ऑप्शन नहीं आ रहा है। दूसरा EMI में आप चेक कर सकते हैं। देखिए लेट में आया, तो देखिए इसमें सब ऑप्शन दिया है। स्पीकर टेस्ट, स्पीकर कैलिब्रेशन, टच पैनल सेल्फ टेस्ट कर सकते हैं। इसमें सब रिसीवर, ये जो रिसीवर ये भी चेक कर सकते हैं, और माइक भी चेक कर सकते हैं। देखिए माइक भी टेस्ट लिखा है। इसमें बहुत सारा जितना भी पार्ट्स जो हार्डवेयर लगा है सब चीज़ को एक एक करके चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए इसका प्रॉक्सिमिटी सेंसर काम नहीं कर रहा था। मैं बोल रहा था आपको जब वीडियो चालू कर रहा था, पहले प्रॉब्लम दिखाया था। दिखा देता हूँ, ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं काम कर रहा है। देखिए ये यहाँ पे आने से, लेकिन ऐसे में करने से काम कर रहा है, लेकिन जब कॉलिंग कर रहे थे तो लाइट बंद हो जा रहा था। मैं अभी सामने चेक किया था, तो इसको कैलिब्रेशन करके एक बार कर देते हैं, देखेंगे फिर बाद में। छोड़िए, ये तो बात का प्रॉब्लम है। ये तो पहले हमारा जो मेन प्रॉब्लम है स्पीकर। देखिए स्पीकर नहीं आ रहा है, थोड़ा सा भी कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। और इसको मैं करता हूँ ओके। देखिए ये मैं जो जुगाड़ बनाया हूँ ये पेन की तरह काम करता है। देखिए दोस्तों, मैं टच ज़्यादा दिखाने में सुविधा होता है, क्योंकि आप ऐसे करेंगे तो दिखेगा नहीं आधा किसमें दबा रहा हूँ किसमें नहीं, तो इसलिए मैं ये करता हूँ। इसमें बढ़िया काम करता है। देखिए *#H**64844#, ये आ गया। ये रिसीवर भी नहीं काम कर रहा है। ज़्यादा नहीं दबाना पड़ेगा दोस्तों, इसमें खाली हल्का सा टच कर देने से ये पेन की तरह काम करेगा। इसमें भी काम नहीं कर रहा है रिसीवर। तो दोस्तों ये क्या प्रॉब्लम हो सकता है, मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। देखिए ये लिख रहा है CIT टेस्ट इज़ नॉट रेस्पॉन्डिंग, मतलब ये काम नहीं कर रहा है, और ये मतलब प्रॉब्लम है बोल रहा है, रेस्पॉन्ड नहीं कर रहा है बोल के बता रहा है इसमें। तो दोस्तों इसको मैं खोल लेता हूँ अभी। ये तो खोल ही दिया हूँ, लेकिन जो मदरबोर्ड है इसको अलग नहीं किया था अभी तक। तो इसको देखिए ये दोस्तों जैसे कि देख रहे हैं आप, क्या प्रॉब्लम आ सकता है। मैं कैमरा को थोड़ा नीचे करने की कोशिश करता हूं ताकि आपको क्लियर से दिख पाए। देखिए प्रॉब्लम आपको पता चल रहा है, क्या प्रॉब्लम आया इसमें। ऐसे तो देखने से किसी को भी पता नहीं चलेगा, सॉरी दोस्तों। फिर भी चेक कर लेते हैं एक बार। देखिए मैं जिस चीज़ का बारे में बोल रहा था, इसका ये प्रॉक्सिमिटी सेंसर जो है क्यों काम नहीं कर रहा था, इसके ऊपर एक रबड़ का ग्रिप लगता है जो यहाँ पे रहता है, वो यहाँ से निकाल दिया है, तो इसीलिए सेंसर ठीक से काम नहीं कर रहा था।
ठीक है, एक प्रॉब्लम तो मैं निकाल दिया हूँ। देखिए यहाँ पे रबड़ एक तो लगता है, ऐसा रबड़ मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। मेरे पास शायद पड़ा हुआ पुराना वाला। देखिए ये जैसे देख रहे हैं, ये इस टाइप का रबड़ एक तो इसमें लगता है। देखिए, और ये इसी का नहीं है, मैं इसको लगा के दिखाने की कोशिश करता हूँ। इस टाइप का एक तो रबड़ लगता है, ठीक है। ये इसी के कारण से प्रॉक्सिमिटी सेंसर नहीं काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, ये एक प्रॉब्लम हो गया। और उसके बाद मैं दूसरा प्रॉब्लम की ओर चलता हूँ। दूसरा प्रॉब्लम क्या था दोस्तों, ऊपर का जो रिसीवर है, हम लोग जो साउंड सुनते हैं, इसका प्रॉब्लम मतलब था। तो दोस्तों ये कटा हुआ है जैसा साउंड आ रहा है, मतलब ठीक से जितना आना चाहिए नहीं आ रहा है इसका कंटिन्यूटी। मैं एक बार फिर से इसको चेक करता हूँ। चलिए, स्पीकर तो ठीक बता रहा है, लेकिन इसमें एक बार चेक कर लेता हूँ। ये है स्पीकर का पॉइंट, ठीक है, ये भी ठीक बता रहा है। तो ये भी काम कर नहीं कर रहा था, बोल रहा था कस्टमर, लेकिन ये तो ठीक लग रहा है। फिर एक बार चेक करेंगे ज़रूर, शायद कहीं से लूज हुआ होगा या फिर। और मैं अभी स्पीकर ग्रिल को निकालने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, स्पीकर ग्रिल को भी खोल दे रहा हूँ, ठीक है। खोलने के बाद देखिए दोस्तों, ये थोड़ा सा लिक्विड लगा है, लिक्विड डैमेज टाइप का दिख रहा है, लेकिन ये ऑयली चीज़ क्या लगा है इसमें दोस्तों, ये शायद कुछ लगा हुआ, उससे मतलब नहीं है कुछ। लेकिन एक बार ज़रूर बैटरी खोल के आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। देखिए दोस्तों, तो इसका जो और एक प्रॉब्लम जो था, इसका रिंगर नहीं काम कर रहा था, ठीक है। ये रिंगर भी ओके है, मतलब इसमें मदरबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम ऐसा है। देखिए ये भी बजर बता रहा है। और देखिए इसमें, देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये देखिए, आपको दिख रहा है, और थोड़ा जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, इस सेट में क्या प्रॉब्लम आया होगा आप सोच सकते हैं। देखिए ये बैंड हो गया है, इसका जो वाइब्रेटर मोटर है ये बैंड हो गया है। मतलब कितना ज़ोर से गिरा होगा या फिर कितना ज़ोर से पटका होगा कोई भी कस्टमर, इसका जो ओनर था, इसका जो मोबाइल जिसका था, वो कितना ज़ोर से पटका होगा या फिर कितना ज़ोर से गिरा होगा, तब ये वाइब्रेटर मोटर इतना बैंड हो गया है। आपने कभी देखा होगा ऐसा वाइब्रेटर बैंड होते? ज़रूर कमेंट करके बताएं दोस्तों। तो ये तो प्रॉब्लम दिख रहा है कि मतलब ये जार्किंग के कारण से ये तीनों प्रॉब्लम आया है। जैसे कि कॉम्बो टूटा था, मैं तब से मैं समझ गया था कि इसका प्रॉब्लम जार्किंग के कारण से हुआ होगा। और जैसे दोस्तों ये तीनों प्रॉब्लम एक ही साथ आना, ये मतलब इतना भी, मतलब कोई सेट में भी ऐसा नहीं है कि तीनों सेट में एक ही साथ प्रॉब्लम आए। मैं आपको और एक चीज़ दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए
पूरा बारीकी से आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए दोस्तों, आप जब भी कभी भी आप खोलेंगे मदरबोर्ड तो एक बार जो जार्किंग वाला प्रॉब्लम आया होगा या फिर जो गिर के सेट प्रॉब्लम आया होगा, ज़रूर चेक करें। क्योंकि दोस्तों अगर खोल देंगे आप, फिर उसके बाद सेट बंद हो गया, फिर उसके बाद दूसरा बीमारी निकल गया, तो कस्टमर इससे भड़क जाएगा। इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूं कि कस्टमर के सामने थोड़ा सा खोल दें, फिर उसको दिखा दें कि ये कैसा कैसा प्रॉब्लम आया है बोल के, उसके बाद आप जो करना है कीजिए, उससे मतलब नहीं है। लेकिन कस्टमर के सामने थोड़ा खोलना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों देखिए, इसमें एक ऐसा प्रॉब्लम आया ना, हम कस्टमर को नहीं दिखाएंगे तो ये भी हमको टेंशन बहुत है। देखिए ये बोर्ड को देखें, देखिए मैं आपसे दिखाने की कोशिश पूरा करूँगा ठीक से। देखिए ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला देखिए बेंड हुआ है, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन है ये बेंड हुआ है, ठीक है। ये वाला पोर्शन जो है ये बेंड हुआ है। ये पोर्शन में क्या क्या लग रहा है, देखिए ये साइड में कैमरा का सेक्शन है, और ये पावर की में जो जाता है इसका सेक्शन है। उसके बाद कम्बो जिसमें जाता है कनेक्शन, कम्बो का कनेक्टर इसमें लगा है, तो ये सेक्शन में बेंड हल्का हुआ है। इसको मैं सीधा करने की कोशिश करूँगा, थोड़ा सा हल्का सा। देखिए हल्का बेंड था लेकिन हो गया सीधा, और किसी साइड से बेंड है क्या, बेंड तो सर्किट हो गया है। तो दोस्तों इसको थोड़ा सा हल्का दबा हुआ कि कर देता हूँ सेटिंग। अगर ठीक हो रहा है तो ठीक, नहीं तो फिर करेंगे इसको ऑपरेशन, ठीक है। ऑपरेशन करेंगे, क्या ऑपरेशन करेंगे, इसमें क्या प्रॉब्लम आया है मैं तो बता दिया हूँ बेसिक चीज़ में, और देखेंगे कि क्या इसमें सक्सेस हो पाता है कि नहीं पाता है। क्योंकि दोस्तों ये जो प्रॉब्लम जैसा आया है, ये जार्किंग का प्रॉब्लम आया है, ठीक है। जार्किंग हो जाने से कितना प्रॉब्लम निकल पड़ेगा उसमें आप गिन नहीं पाएंगे। तो दोस्तों इसको मैं दबा हुआ के थोड़ा सा सीधा कर दिया हूँ। अभी एक बार ज़रूर टेस्ट करूँगा। देखिए ये हल्का सा सीधा हुआ है लेकिन पूरा सीधा नहीं हुआ है। देखिए जहाँ तक मैं सीधा किया, यहाँ से थोड़ा सा हल्का सीधा हुआ है, देखिए। और पूरा सीधा नहीं भी करूँगा, ट्राई भी नहीं करूँगा, क्योंकि कहीं से भी लूज हो गया, कहीं प्रोसेसर की कहीं किस आईसी से लूज कांटेक्ट हो गया तो फिर और भी प्रॉब्लम निकल जाएगा। इसलिए मैं कस्टमर को दिखा दिया था पहले, ये बोर्ड बेंड हुआ था और ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है बोल के सब चीज़ दिखा दिया था। कस्टमर की दिखाने के बाद ही मैं खोल रहा हूँ। तो पहले मैं कस्टमर को दिखा दिया था, उसके बाद आपसे फिर आपके सामने खोला वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों जैसे कि देख रहे हैं, मैं थोड़ा सा इसको फिटिंग कर रहा हूँ अभी, और चेक करूँगा एक बार ज़रूर, ठीक है। चेक करके मैं आपसे बताऊँगा कि इसमें प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो दोस्तों मैं पहले स्पीकर ग्रिल को लगाऊंगा, या फिर स्पीकर का जो ऊपर वाला पोर्शन जो एंटीना का सेक्शन था, इसमें सब अटैच है, इसी को लगा के एक बार ज़रूर ट्राई करूँगा, ठीक है दोस्तों। फिर अभी स्पीकर ग्रिल को लगा देता हूँ। स्पीकर भी इसका ओके है, और इसका रिंगर भी ओके है, और इसका रिसीवर भी ओके है। तो मेरे हिसाब से माइक भी ओके ही होगा, क्योंकि जार्किंग हुआ है सेट, और पहले चल रहा था बोल रहा था कस्टमर, तो ऐसे में माइक ख़राबी नहीं होता, जार्किंग हुआ है। चलिए दोस्तों देखते हैं क्या प्रॉब्लम ठीक हुआ कि नहीं हुआ। तो देखिए यहाँ से मैं आपसे पहले बता दिया कि ये जो पोर्शन था ये वाला बेंड हुआ है, तो चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों मैं अभी इसको फिटिंग करता हूँ एक बार, ठीक है। ऑन कर रहा हूँ, देखिए ये हो गया ऑन।
तो दोस्तों ये वीडियो को ज़रूर लाइक करें। मैं इसका अगर इस प्रॉब्लम ठीक हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो मैं और एक वीडियो बनाऊंगा, उसके बाद डालूंगा, इसमें तीनों प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करूंगा। ठीक है दोस्तों, जैसे कि आपको मैं बोल रहा था इसका साउंड आ रहा है, देखिए पहले चेक किया था नहीं आ रहा था, अभी चेक कर रहा हूँ, देखिए आ रहा है। ठीक है दोस्तों, स्टार आपसे दिखा दे रहा हूँ। लेकिन इसमें देखिए ये सेट गिरा हुआ बोल के कितना स्लो प्रोसेस काम कर रहा है, ठीक से काम भी नहीं कर रहा है। स्टार H 6484 H स्टार, देखिए आ गया स्पीकर टेस्ट इंग्लिश। 您好，非警请拨110，国警请拨119，急救中心请拨120，交通故障请拨122。 ठीक है दोस्तों, ये ओके हो गया। एक बार आपसे रिंगटोन बजा के सुनाने की कोशिश करता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया, मेरे हिसाब से सही हो गया। माइक को एक बार ज़रूर चेक करेंगे। स्टार H 6484 H स्टार। माइक सेंसर कहाँ है? माइक टेस्ट, हेलो हेलो हेलो, ये काम नहीं कर रहा था पहले, अभी देखिए ये काम कर रहा है, बढ़िया काम कर रहा है। 13.9 dB में साउंड को रिकॉर्ड कर रहा है। तो ये हो गया मेरे हिसाब से ओके। तो और तो प्रॉब्लम कुछ आना नहीं चाहिए, फिर देंगे कस्टमर को। देखिए ये कैमरा भी पहले काम कर रहा था, ये भी अभी भी काम कर रहा है, ये सब प्रॉब्लम नहीं था। ठीक है, लेकिन एक बार ज़रूर चेक करें। तो दोस्तों जैसे कि आपको मैं बता रहा था, इसमें 3 प्रॉब्लम था। ये स्पीकर काम नहीं कर रहा था, ये ऊपर वाला स्पीकर काम नहीं कर रहा था, नीचे वाला स्पीकर ग्रिल काम नहीं कर रहा था, रिंगर जो था बोलते हैं हम, और तीसरा प्रॉब्लम था जो इसका माइक प्रॉब्लम था, माइक काम नहीं कर रहा था। जार्किंग हो जाने के कारण से थोड़ा सा बोर्ड में बेंड हुआ था, उसीलिए मैं थोड़ा सा हल्का दबा ववा के छाट कर दिया हूँ, उसको सीधा कर दिया हूँ और मोबाइल चालू किया जब ठीक हो गया। तो दोस्तों मैं आपसे बोलना चाहता हूँ कि ये ऐसे प्रॉब्लम ऐसे ठीक किया जाए या फिर और कुछ तरीका है, मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों आपसे बोलना चाहता हूँ, ये जो जितना जार्किंग प्रॉब्लम है इसको हम जल्दी से सॉर्ट आउट करके देना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा दिन रहेगा बोर्ड में और भी कुछ प्रॉब्लम आ सकता है। या फिर जैसे कि हमको दिया था ये साउंड प्रॉब्लम के लिए, हो सके 2-4 दिन रह जाने के बाद और भी कुछ प्रॉब्लम आ जाए। उसीलिए दोस्तों मैं जार्किंग प्रॉब्लम जितना भी आता है मैं इसको जल्दी से जल्दी सॉर्ट आउट करने की कोशिश करता हूँ, ज़्यादा दिन रखने की नहीं कोशिश करता हूँ। मिनिमम 1 दिन में रख लेता हूँ, 1 दिन से ज़्यादा जितना भी बड़ा प्रॉब्लम हो वो नहीं रखता। दोस्तों आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो ये वीडियो को लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो दूसरों के साथ शेयर करें। अब मेरे को सपोर्ट करने के लिए, ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों आशा करता हूँ, तो दोस्तों मिलता हूँ फिर दूसरा वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।